ये वैसे पंखा चल रहा है तो आवाज़ नहीं कर रहा है, ठीक है ना। अब जब इसको हम लगाएंगे तो पता नहीं किस कारण से ये आवाज़ कर रहा था, अब वो हम चेक करेंगे यहाँ पे। मेरे ख्याल से यहाँ पे ये तार दिख रहा है कटा हुआ लग रहा है, इसमें भी लग सकता है, ठीक है, लगा देता हूँ मैं। ये जो वायर है ये लगा, मेरे ख्याल से इसमें टकरा रहा था, तो इसको हम साइड कर देते हैं, ठीक है, इस तरीके से। और एक बार लगा के, ये जो आवाज़ है ये ग्रिल असेंबल का है, ये थोड़ा सा जैसे कि अनवैलिड होगा ना, तो ये देखिए इसकी आवाज़ आ रही है, ये देखिए। और इसको फिर इधर उधर सेट कर देंगे तो सही आ रहा है। अभी कुछ दिन पहले ही है ना, इसका महीना हो गया होगा शायद, ये ग्रिल असेंबल पूरा ये चेंज हुआ था, ये सारा का सारा ये पूरा ही चेंज करे गए थे। और ये आवाज़ मतलब कि पहले नहीं आ रहा था। ये हमें पूरा जो है खोल के देखना पड़ेगा कि कैसे ये आवाज़ आ रहा है अंदर से। ये ग्रिल असेंबल है ना, पूरा चेंज हुआ था इसका। और ये जहाँ तक मुझे लग रहा है कि ये जो है ना अंदर जाना चाहिए था, लेकिन ये बाहर आ रहा है, क्योंकि इसके हिसाब से देख सकते हैं हम, ये देखते हैं इसके हिसाब से ये ऐसे निकला हुआ नहीं रहना चाहिए, जो मेरा जहाँ तक ख्याल है। और बाकी आप लोग मुझे बताएं क्या मैं सही कह रहा हूँ या गलत कह रहा हूँ। ये देख रहे हैं इसका जो जेनमेन अभी था, मैं देखता हूँ अगर मिल जाए तो आप लोग को ज़रूर दिखाऊंगा, ठीक है। पूछता हूँ एक बार, जब चेंज करके गए थे तो ये ग्रिल असेंबल है, यहाँ पर दे के गए थे। ये देखिए मैं इसके हिसाब से कह रहा हूँ कि ये जो है ना, ये यहाँ पे इसके अंदर रहना चाहिए, यहाँ बाहर नहीं रहना चाहिए। ये बस देख रहे हैं, ये देखो ऐसे पंखा चल रहा है तो आवाज़ नहीं कर रहा है, ठीक है ना। अब जब इसको हम लगाएंगे तो पता नहीं किस कारण से ये आवाज़ कर रहा था, अब वो हम चेक करेंगे यहाँ पे। मेरे ख्याल से यहाँ पे ये तार दिख रहा है कटा हुआ लग रहा है, इसमें भी लग सकता है, ठीक है। एक बार लगा के देखता हूँ मैं। ये जो वायर है ना, ये हीटर का, मेरे ख्याल से इसमें टकरा रहा था, तो इसको हम साइड कर देते हैं, ठीक है, इस तरीके से। और एक बार लगा के देखते हैं अब आवाज़ आता है या नहीं आता है। अब नहीं आ रहा ना। अब नहीं। तो वो जो मेरे ख्याल से जो वायर था ना, उसके कारण आवाज़ आ रहा था। और इसका पेच लगा के हम देखते हैं अब। पेच लगा लेते हैं एक बार। ठीक है, पेच लग गया। एक मिनट मैं फोटो कर लेता हूँ। ये जो है ये भी हम लगा के देखेंगे, इसको लगाने के बाद क्या आवाज़ आता है। तो अभी तक तो कोई आवाज़ नहीं आया है। और ऊपर क्या सामान रखा हुआ था, यहाँ पे ये रखा हुआ था, और यहाँ पर ये सफेद मटर रखा हुआ था, और यहाँ पे मिल्क रखा हुआ था, ठीक है। अब दोबारा से फैन ऑन हो गया हुआ है, आपको आवाज़ सुनाने की कोशिश करता हूँ। ठीक है, आवाज़ आ रही है, जो फैन का नॉर्मल आवाज़ है। तो ये जो तार जो दिखाया हूँ आपको अंदर, वो इसमें टकरा रही थी। और जो मैं पहले आपको बताया कि ये जो इसका जो असेंबली ग्रिल है, ये मुझे लगता है जहाँ तक कि ये अलग है, जो इसका सेम नहीं है, बट लेकिन सेट हो चुका है। ये पीछे तक जाना चाहिए, आप देख सकते हैं ये जो है ना, यहाँ आना चाहिए था, लेकिन यहाँ पर जो है ये चीज़ प्रॉपर बैठा हुआ नहीं है। चलो ठीक है,
अपना जो है काम होना चाहिए। पहले से भी ऑलरेडी कई महीना पहले चल रहा है ये। तो ये देखिए, ये फ्रिज है। जैसा कि आप लोगों को पहले बताया था कि ये ग्रिल असेंबली का जो है आवाज़ है, ये उसका आवाज़ नहीं था, एक हीटर का वायर था जिसमें जो पंखड़ी टकरा रहा था, इसकी वजह से ये आवाज़ कर रहा था। और हम इसको जब ऊपर नीचे कर रहे थे, जो एडजस्टमेंट कर रहे थे, वो वायर में ही कई बार लग जा रहा था और कई बार नहीं लगता था। तो इसको हमने पूरा खोला और खोल के देखा तो एक वायर कटा हुआ था, हल्का सा निशान आया हुआ था। तो मुझे अंदाज़ा लगा कि शायद इसमें ही लग रहा होगा। बाकी हमने ऐसे पूरा खोल के चलाया पंखड़ी को, तो बिल्कुल भी आवाज़ उसमें नहीं है। तो आप लोग देख सकते हैं जो इसका जो प्रॉब्लम था वो सॉल्व हो चुका है। अगर आप लोग के भी फ्रिज में इसी तरीके का प्रॉब्लम आती है तो आप हमें कॉल कर सकते हैं और स्क्रीन पे नंबर दिया हुआ है। हमारे पास एसी इंस्टॉलेशन, सर्विस, रिपेयरिंग वगैरह भी किया जाता है। साथ में रेफ्रिजरेटर का भी सारा काम हमारे यहाँ किया जाता है। तो आप लोग को ये वीडियो कैसा लगा? अगर अच्छा लगा तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और अपने दोस्तों में शेयर भी कर दिया।